आजकल के यूथ को मैं देखता हूँ करियर के स्टार्टिंग में ही उनका फोकस पैसे पर होता है। कोई गलत बात नहीं है, लेकिन अपने करियर के पीक पर नहीं पहुंच पाओगे अगर शुरुआती फोकस ही पैसे पर रहा। कहाँ होना चाहिए? मैं कहता हूँ जिसके साथ भी काम कर रहे हो ना, उस आदमी के, उस कंपनी के रीढ़ की हड्डी बन जाओ। जानते हो रीढ़ की हड्डी क्या होती है? इसके बिना शरीर नाकाम हो जाता है। ऐसे ही जिस भी जगह पर काम कर रहे हो, आपके बिना उस ऑर्गेनाइजेशन, उस आदमी का काम ना चले, इतने लायक बन जाओ उसके लिए, फिर पैसा इतना कमाओगे संभाल नहीं पाओगे।